बंदर और उसका बच्चा ट्री हाउस में बैठकर मजे से जूस पिया करते थे, लेकिन कुछ समय बाद सूखा पड़ जाती है। तो बंदर पानी की तलाश में एक गड्ढे को खोदते हैं। तभी गड्ढे से हजारों साल पुराना पानी का नल निकल आता है। बंदर और उसका बच्चा खुशी के मारे पागल हो जाते हैं और मजे से खूब सारा पानी पीते हैं और अमरूद की खेती करते हैं। अब कुछ समय बाद अमरूद की खेती बड़ी हो जाती है, लेकिन एक दिन उसी नल के पास एक भालू आता है और नल को उखाड़ देता है। अब बंदर ये सब देखकर बहुत रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।